अब आप सोचिए, जब सूरज की रोशनी नहीं पहुंच पा रही इन हिस्सों में तो इंसान कैसे पहुंच पाएगा। यही वजह है कि इंसान इस जंगल का ज्यादातर हिस्सा अभी भी इंसानी दखल से बचा हुआ है और कई सारे राज इसने अपने दामन में छुपा रखे हैं, जिन्हें जानने के लिए इंसान बड़ा बेताब है और लगातार कोशिश करता रहता है। माना जाता है कि जंगल में करीब 16,000 से भी ज्यादा पेड़ों की प्रजातियां हैं। इसने अपनी मौजूदगी में इंसानों के एग्जिस्टेंस के लिए कितनी इम्पोर्टेंट है, मेरे ख्याल से आपको नजर आ रहा होगा। आपको यह जंगल और इनसे जुड़े रहस्यों को जानकर कैसा लगा?